देखिए मेरे ड्रैगन फ्रूट के पौधे में कितने सारे फल आए हुए हैं। ये देखिए, एक यहाँ, एक यहाँ, एक यहाँ, ऊपर भी है, यहाँ भी, यहाँ भी। कुछ पके हुए भी हैं। ये देखिए, ये पका हुआ है, कितने अच्छे लग रहे हैं ना। ये देखिए, आपको कैसा लगा बताइएगा ज़रूर।